तौफिक भाई, देखिए सर आपका ये 80 नंबर का जीएमपी का पंप, ठीक है। उसके साथ में 1.5 HP का न्यू भारत का मोटर सिंगल फेस वाला, ठीक है। ये उसका एसेसरीज है, सक्शन पाइप, ओवरफ्लो का पाइप, एक्स्ट्रा रिंग सेट, ठीक है। और ये जीएमपी का 2 HP का कंप्रेसर 300 पाउंड वाला, ठीक है। डबल पिस्टन का हेड है, राजकोट मैन्युफैक्चर, और 2 HP का गोदरेज का सिंगल फेस का मोटर। ये कंप्लीट रेडी कर दिया हमने, ठीक है सर। और ये तौफिक भाई जो हिम्मतनगर से है, इनका पूरा पेमेंट एडवांस आ चुका है, उनको जाएगा, ठीक है। जीएमपी मशीनरी गुजरात अहमदाबाद।